नमस्कार दोस्तों, एवन के स्टूडियो में आप सबका स्वागत है। बैक टू स्टेशन। 2-3 दिन से छुट्टी पे था, फिर से आज से चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सुभाष कुमार जी की सवाल है गोल्ड स्टार डीजे की ओर से कि ब्रिज मोड पे 8 ओम स्टूडियो मास्टर डीजे 2500 वाट पे 2500 पे वो 4 ओम पे 1000 वाट की दो चलाएंगे। सीरीज में सोच रहे हैं कि दोनों को सीरीज कर देंगे तो 8 ओम पे अभी वो क्या चला पाएंगे। तो इस सवाल का जवाब तो हम लोग चलेंगे, आज देख लेंगे स्टूडियो मास्टर डीजे 2500 में। तो पहली जो बात है, आपको अभी सवाल समझ में नहीं आया होगा, मैं अंदर जाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो चलते हैं डीजे 2500 में। तो देखिए, ये है डीजे 2500, बहुत ही अच्छा पावर एम्पलीफायर है आपकी आहूजा की, सॉरी, स्टूडियो मास्टर की ओर से। तो बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, इस पे ब्रिज मोड पे भी आप चला सकते हो, नॉर्मल मोड पे भी आप चला सकते हो, तीन मोड पे आप स्टेरियो ब्रिज पैरेलल तीनों में चला सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें इनकी सवाल के हिसाब से हम लोग जाएंगे। पहले सवाल की बात कर लेंगे। इसमें बहुत सारे प्रोटेक्शंस आपको मिलेंगे इनबिल्ट। आपको यहाँ पे छोटा मोटा एक से बोल सकते हैं क्रॉसओवर भी है इसमें। तो चलिए, 2 ओम पे भी ये चल सकता है, बहुत अच्छा है। अब देखिए, इनकी सवाल पे पहले चलते हैं थोड़ा। तो इनको चलाना है 4 ओम पे 1000 वाट का टॉप। मालूम पड़ता है कि इनकी जो टॉप है शायद 400 या 500 प्लस 100 ऐसे कुछ है, जिसके चलते इन 4 ओम इनका आया है। 2 स्पीकर है इसलिए 4 ओम आया है 1000 वाट, और दूसरा स्पीकर भी वही 4 ओम आया है 1000 वाट आया है। 2 स्पीकर लगा होगा इसलिए इनका 4 ओम आया है पैरेलल। अंदर तो रहता है बॉक्स, मतलब एक बॉक्स 1000 वाट 4 ओम, दूसरा बॉक्स 1000 वाट 4 ओम। तो चलिए, 4 ओम पे क्या इनको ब्रिज मोड में चलाना ज़रूरी है, वो पहले जान लेते हैं। वो तो देखिए, डीजे 2500 आपको 4 ओम पे 900 वाट दे सकता है। तो आप 1000 वाट आराम से चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। टॉप चला रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से इस पे डायरेक्ट आप एक चैनल पे 1000 वाट चलाइए, दूसरे चैनल पे 1000 वाट चलाइए। आपको ब्रिज मोड की ज़रूरत ही नहीं है, क्यों जाके रिक्स पे आप फंसोगे। दूसरी बात है कि अगर उनकी सवाल के हिसाब से अगर जाएंगे तो ये चलाते हैं सीरीज पे। अगर बोल रहे हैं कि 4-4 अगर सीरीज में कर देंगे तो उनका हो जाता है 8 ओम, और वैसे ही ये आपको 1800 वाट देगा। ठीक है, अगर ये करते हैं टेक्निकली तो राइट है, क्योंकि ये 4-4 सीरीज कर देंगे तो 8 ओम इम्पीडेंस हो जाता है, तो उस हिसाब से सही है। लेकिन अगर आपकी गलती से लूज कनेक्शन हो गया और कहीं पे कुछ स्पार्क हुआ, कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, तो आपकी स्पीकर पे तो हो सकता है कि कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम आ सकता है। आपकी हो सकता है कि आपकी ओवरलोड भी हो सकती है आपकी स्टूडियो मास्टर। तो इसीलिए मैं तो नहीं रिकमेंड करूँगा, क्योंकि आपको अच्छा खासा मिल रहा है, अच्छा खासा कि आप इधर 1000 डालो, उधर 1000 डालो और चलाओ आराम से। चैनल ए पे 1000 डालो, चैनल 2 पे 1000 डालो, आराम से यहाँ पे चलाओ, क्या फ़र्क पड़ता है। 2 चैनल है यहाँ पे, आप चैनल ए पे चैनल बी पे 1000 डाल दो, हो गया काम आपका। तो आप बेकार से आपको ब्रिज मोड पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ब्रिज मोड थोड़ा, आप देख सकते हैं ब्रिज मोड थोड़ा आपको सतर्क रह के चलाना पड़ेगा। तो इसीलिए ब्रिज मोड पे कहाँ कहीं पे अगर लूज कनेक्शन हो गया तो आपकी ओम मैचिंग ठीक से नहीं कर पाए आप, तो हो सकता है थोड़ा बहुत ये ले लेता है। क्योंकि देखिए, आहूजा स्टूडियो मास्टर आसपास की कंपनियां हैं, तो ये आप थोड़ा बहुत इधर उधर डाले तो प्रॉब्लम नहीं होता है। जितना मुझे पता है, हम इसको यूज करते हैं तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता है। आप देखिए, हमेशा कोशिश करें कि ब्रिज मोड को ज़्यादा से ज़्यादा ना चलाएं। आप हमेशा नॉर्मल मोड पे चलाइए, आराम से चलेगा। आपकी स्टेरियो मोड पे चलाइए, बहुत अच्छा चलेगा, कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं, अच्छे से आपकी सिस्टम चलेगी। आपको टेंशन भी नहीं लगेगा कि हाँ कहीं पे फेल हो जाए। ब्रिज मोड पे भी फेलुअर नहीं होगा, ऐसा भी नहीं है कि ब्रिज मोड पे फेलुअर हो जाएगा, ये चलेगा। अगर आप सही से कनेक्शन करेंगे तो चलेगा। अगर गलती से आप कनेक्शन कुछ अटपटा कर दिया तो उस पर प्रॉब्लम आ सकता है। तो गोल्ड स्टार डीजे के इस सवाल का जवाब आपको भी मिल गया होगा। अगर किसी को कुछ कोई बात पे आपको कहीं पे अटपटा लगता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स पे लिखिए। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप भी कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिख लीजिए। और आज से मैं फ्री हूँ, आप जितना चाहे सवाल पूछ सकते हो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जो नए दोस्त देख रहे हैं इस वीडियो को। और आज के लिए बस इतना ही, और बाकी टाइम थोड़ा बचा हुआ है तो मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ। बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, स्वच्छ भारत। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए और अपना सवाल पूछते रहिए। टाइम लगेगा लेकिन मैं देता रहूँगा। जय हिंद।